one students, students, as we know that we are going to chapter 5 from the snapshots, and the title of the chapter is Madrasa. Students, we have already read that this chapter is written by David Priestley, and in this chapter the author tells us what happens in the family when the mother stands up for her rights in the family. Okay, students, so the story of this chapter is based on Mrs. Pearson. Mrs. Pearson, who is the mother in the family, and as we have read that nearly all the members of the family treat Mrs. Pearson as a servant. They always give her the orders, and Mrs. Pearson obeys them all just like a true servant. Okay, students, first of all, we have read the conversation between Mrs. Pearson and her neighbor, Mrs. Fitzgerald. Mrs. Fitzgerald, who has some mental power to exchange the personalities. And now she becomes successful in exchanging the personalities. Now Mrs. Fitzgerald is in the form of Mrs. Pearson, and Mrs. Pearson is in the form of Mrs. Fitzgerald. And after some time, we see that Doris Pearson comes. Doris Pearson, who is the daughter of Mrs. Pearson. When Doris Pearson comes, she asks her mother for tea. But her mother says to her that tea is not yet ready, and she can go herself to the kitchen and can prepare tea. Doris also becomes angry when she comes to know that her mother has not yet ironed her yellow silk dress. Her yellow silk dress that she has to wear that night to go outside with Charlie's friends. At this, her mother makes a fun of her, and we can also see a warm conversation between Mrs. Pearson and Doris Pearson. Okay, students, and when Mrs. Pearson and Doris Pearson's conversation come to an end, meaning thereby in the meantime, Cyril enters. Cyril Pearson, who is the brother of Doris Pearson and is the son of Mrs. Pearson, Cyril Pearson. Son of Mrs. Pearson. He is the son of Mrs. Pearson. So after a moment, Cyril Pearson enters. He is the masculine counterpart of this. Now, students, we are going to start from page number 39. Because when Cyril Pearson enters, so he says to her mother, Cyril, briskly, "Hello, mom, tea ready?" He comes inside and also asks her mother, Doris Pearson, whether tea is ready or not. So Mrs. Pearson at once answers in negative, "No,
tea is not a teddy. Cyril, moving to the table, annoyed. Why not? When Cyril Pearson decides that tea is not yet ready, so he at once goes to the table and becomes somewhat angry. Why not? Mom, why have to prepare tea? अब देखिए सेम वे में जब पहले तो डॉलिस पियर्सन आती है, वो कहती है कि उसकी माँ ने उसके लिए चाय नहीं बनाई, उसके लिए सिल्क ड्रेस आयरन नहीं की। लेकिन कुछ समय के बाद सिल्क पियर्सन आ जाता है, वो भी सेम पूछता है कि माँ चाय तैयार है? तो जब मिसेस पियर्सन कहती है नहीं, तो ही बिकम्स समवॉट एंग्री एंड आस्क्स हर मदर व्हाई Why hadn't she prepared tea? So Mrs. Pearson coolly, I couldn't bother. Cyril, feeling off color of something. Now Cyril is unable to think what the matter is going on. अब देखिए Cyril की समझ में नहीं आता क्या सब चल रहा है। उसकी माँ जो उसके लिए आने पर चाय तैयार करती थी, उसके आने पर उसका सारा काम करती थी, and now she is not yet ready for all the things. So Mrs. Pearson coolly, I couldn't bother. So Cyril again feeling off color or something. Mrs. Pearson never felt better in my life. She is saying that she has never felt better in my life. क्योंकि मैंने अपने जीवन में कभी better feel नहीं किया। तो सिरिल कैसे भी व्हाट्स द आइडिया है, व्हाट आर यू थिंकिंग है? तो मिसेस पियर्सन सेज टू डॉट मींस सिरिल पर्सन जस्ट अ चेक जस्ट शी वांट ए काइंड ऑफ चेंज। अब देखिए मिसेस पियर्सन अपने बेटे से कहती है कि वो कुछ चेंज चाहती है। तो मिसेज पियर्सन की जब बात सुनता है सिरिल, तो कहता है सिरिल ब्रिस्कली ऑल एट वंस, वेल स्नैप आउट ऑफ इट मॉम एंड गेट ट्रैकिंग, हैवंट टू मच टाइम। सिरिल अगेन बिकम्स एंड टेल्स हर मदर दैट इट इज टू मच, इट इज एनफ फॉर देम, she has got too much time. So Cyril is about to go when Mrs. Pearson's voice checks him. अब देखिए Cyril लगभग जाने वाला होता है कि जब Mrs. Pearson की आवाज़ उसे रोकती है, तो Mrs. Pearson कहती है कहाँ है plenty of time? जब वो कहता है कि माँ क्या आपके पास अधिक समय नहीं था, तो Mrs. Pearson कहती है मेरे पास पर्याप्त समय है। Cyril, yes, but I haven't got a busy night tonight. But Cyril says to his mother that he is going to busy tonight. Moving left to the door, did you put my things out? कहता है माँ आज रात मुझे बेस्ट रहना है, बिजी रहना है, क्या आपने मेरी सारी वस्तुएं रख दी हैं? तो मिसेस पियर्सन कूली कांट रिमेंबर, व्हाट आई डाउट इट। मिसेस पियर्सन बड़े कूल होकर कहती है कि उसे याद नहीं रहा एंड उसे इस बात पर डाउट है। सिरिल मूविंग टू द टेबल प्रोटेस्टिंग, अब देखिए जब सिरिल सुनता है कि उसकी सारी वस्तुएं उसकी माँ ने ठीक नहीं की हैं, तो वो नाराज हो जाता है और फिर प्रोटेस्ट करते हुए विरोध करते हुए, नाउ लुक व्हेन आई आस्क्ड यू दिस मॉर्निंग यू प्रॉमिस्ड, कहता जब मैंने आज सुबह आपसे कहा तो आपने प्रॉमिस किया, यू सेड यू हैव टू लुक थ्रू देम फर्स्ट इन केस देयर वाज एनी मैग्नेट एंड यू प्रॉमिस्ड मी दैट इफ सम मैग्नेट वाज देयर टू बी नीडेड you would keep all my things in right order.
तो मिसेस क्लियर यस देन नाउ आई डिसाइडेड आई डोंट लाइक कहती है लेकिन अब मैंने डिसाइड किया है कि मैं उन सब वस्तुओं को व्यवस्थित नहीं रखूंगी, मैं सारी वस्तुओं को व्यवस्थित नहीं रखूंगी। तो सेल देयर से नाइस वे टू टॉक और यू आर टॉकिंग इन सच ए नाइस वे व्हाट वुड हैपन इफ वी ऑल टॉक लाइक दैट। बोले कि हम सब आपस में ऐसी बात करने लगे तो क्या होगा, व्हाट वुड हैपन मीनिंग देयर बाय वी कैन से दैट serenity is not yet able to understand what the matter is going on. So Mrs. Pearson, you all do talk like that. अरे तुम हमेशा ही तुम सब लोग ऐसे ही बातें करते हो, तुम सब ऐसा ही तो कहते हो। If there is something at home you don't want to do, you don't do it. बोले यदि कोई काम घर पर नहीं करना चाहते तो उसे नहीं करते हो। इफ इट इज समथिंग एट योर वर्क यू गेट द यूनियन टू बार एंड इफ यू हैव सम टास्क इन द ऑफिस और यदि ऑफिस में कोई काम नहीं करना चाहते तो यूनियन से कहकर दूर कर। नाउ ऑल दैट्स हैपेंड इज दैट आई हैव जॉइंड अ यूनियन। बोले अब जो कुछ भी मैंने किया है या जो कुछ भी हुआ है तो मैंने भी एक मूवमेंट ज्वाइन कर लिया, मैंने भी एक यूनियन में सदस्यता ले ली। अब देखिए मिसेस पियर्सन ऑल्सो सेज टू पर्सन दैट शी हैज इक्वली ज्वाइंड द मूवमेंट एंड नाउ शी इज रेडी टू स्टैंड फॉर ऑल द राइट्स इन द फैमिली। अब देखिए जब श्रेय ये सब सुनता है तो एकदम श्रेय स्टैगर्ड, आई डोंट गेट दिस मॉम व्हाट इज गोइंग ऑन। बोले मॉम कहता मेरी समझ में नहीं आ रहा ये सब क्या चल रहा है, आई एम अनेबल टू अंडरस्टैंड व्हाट द मैटर इज देयर गोइंग ऑन इन द फैमिली। तो मिसेस पियर्सन आई कम अगेंस्ट सिनिस्टर चेंजेस। मिसेज पियर्सन थोड़ा अपनी बात को संक्षिप्त में करते हुए और क्रूअल वे में क्रूअल मैनर में कहती हैं कि चेंजेस आई वॉन्ट जस्ट चेंजेस, मैं केवल चेंजेस चाहती हूँ। डोरिस एंटर्स लेफ्ट तो इन द मीन टाइम डोरिस पियर्सन हु इज द डॉटर ऑफ मिसेज पियर्सन एंटर्स फ्रॉम द लेफ्ट साइड। अब देखिए डोरिस लेफ्ट से एंटर करती है लेफ्ट साइड से। She is in the process of dressing and is now wearing a hat. अब देखिए वो dressing कर रही है, she is in the process of dressing, वो कपड़े पहन रही है और अभी उसने अपने कपड़े को लपेट रखा है और अभी तो उसने लपेट रखा है and she looks well and she looks quite ill and right at the behavior of her mother. अब देखिए जो उसने अपनी माँ की बिहेवियर को देखा है उसे देखकर मीन्स वो थोड़ा उसका चेहरा पीला है और उसकी आँखें लाल हैं। तो मिसेस पियर्सन यू लुक टेरिबल, आई वुडंट वियर दैट फेस इवन फॉर चाइनीज फैंस। अरे You are looking quite terrible. So she says to her daughter, Mrs. Pearson, at once says to her daughter, Mrs. Pearson, अपनी बेटी को जब देखती है कहती है तो डरावनी लग रही हो, मैं ऐसा चेहरा तो 40 फैंस के लिए भी नहीं बनाऊंगी। आई वुड वियर सच काइंड ऑफ फेस फॉर 40 फैंस। अब देखो बेटा डोरिस मूविंग अबाउट द टेबल एंग्री एंड नाउ अगेन डोरिस बिकम्स एंग्री and says to her mother, oh shut up about Charlie's friends, don't talk about Charlie's friends, कोई Charlie's friends के बारे में बात करो, and anyhow I am not ready yet, just listen, and I am not ready yet,
जस्ट आई एम प्रेजेंट, मैं अभी तैयार नहीं हूँ, मैं आई एम जस्ट प्रेजेंट, वियर माई ड्रेस एंड इफ आई लुक आई डू लुक जस्ट टर्न ओपन पेज नंबर 40, इफ आई लुक टेरिबल इट इज योर फॉल्ट, यू मेड मी ट्राई, और इफ आई एम लुकिंग क्वाइट टेरिबल क्वाइट फॉरेनर तो इट इज नॉट माई फॉल्ट, इट इज योर फॉल्ट, बोले यदि मैं चलाने लग रही हूँ तो इसमें मेरी गलती नहीं है, इसमें आपकी गलती है, यू मेड मी ट्राई, यू आर ओनली पर्सन हू मेड मी ट्राई, बोले आपने मुझे रोने के लिए मजबूर किया, रोने के लिए व्यवस्थ किया, अरे उसने क्या किया डॉरिस, नेवर यू माइंड, तो मिसेस पियर्सन राइजिंग एंड प्रिपेयरिंग टू मूव टू द किचन, हैव वी एनी स्टाउट लेफ्ट, आई कांट मूव, अब देखिए जब फिर मिसेस डॉरिस की बात सुनती है तो उठती हुई और किचन की तरफ जाने को तैयार होते हुए कहती है क्या किचन में कुछ स्टाउट बचा है, आई कांट रिमेम्बर, स्टूडेंट्स स्टाउट स्टाउट इज ए काइंड ऑफ एल्कोहलिक स्टाउट, तो सिरिल सेज बोतल और टू, आई थिंक वन और टू बोतल लेफ्ट देयर इन द किचन, बट यू डोंट वांट स्टाउट ना, बट आई थिंक दैट यू डोंट ड्रिंक स्टाउट, लेकिन आप तो स्टाउट नहीं पीती हैं, तो मिसेस पियर्सन मूविंग लेफ्ट स्लोली, मिसेस पियर्सन धीरे से लेफ्ट साइड की ओर जाते हुए आई डू नाउ आई स्टार्ट ड्रिंकिंग स्टाउट, बोले अब मैंने स्टाउट ड्रिंक करना आरम्भ कर दिया है, तो सिर्फ व्हाट फॉर व्हाई व्हाई हैव यू स्टार्टेड ड्रिंकिंग स्टाउट, तो मिसेस पियर्सन टर्निंग एट द डोर, मिसेस पियर्सन डोर की तरफ टर्न करके टू ड्रिंक यू क्लॉक, बोले आई हैव स्टार्टेड ड्रिंकिंग स्टाउट, बोले मैंने स्टाउट ड्रिंक करना आरंभ कर दिया, तो मिसेस पियर्सन एडिट्स राइट, देखिए मिसेस पियर्सन राइट साइड से बाहर की ओर चली आती हैं एंड इंस्टेंटली सिरिल एंड डॉरिस आर इन इट क्लोज टुगेदर एट लेफ्ट सेंटर रैपिडली विस्परिंग, एंड व्हेन मिसेस पियर्सन गोज आउटसाइड तो वी सी दैट डॉरिस पियर्सन एंड सिरिल पियर्सन आर लेफ्ट देयर, दे आर क्वाइट कंफ्यूज, दे कम क्लोज टू ईच अदर एंड दे स्टार्ट टॉकिंग टू ईच अदर स्लोली, दे स्टार्ट विस्परिंग टू ईच अदर, अब देखिए जब मिसेस पियर्सन वहाँ से चली जाती हैं तो सिरिल और डॉरिस वहाँ पे रह जाते हैं और आपस में बात करने लगते हैं, दे स्टार्ट टॉकिंग अबाउट देयर मदर, ओके स्टूडेंट्स, सो दैट्स ऑल इन दिस लेक्चर, वी शैल गो थ्रू द कन्वर्सेशन ऑफ डॉरिस एंड सिरिल इन द नेक्स्ट लेक्चर, ओके स्टूडेंट्स. Thank you.